आज मैं भिंडी बनाने वाली हूँ जिसकी अब तैयारी करते हैं। चूल्हे पे कढ़ाई रख दी, तेल गर्म हो चुका है। सबसे पहले जीरा डालेंगे, बिस्मिल्लाह। बारीक कटी हुई प्याज, अच्छी तरह फ्राई हो चुकी है। टमाटर और हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई, बिस्मिल्लाह। धनिया, हल्दी और नमक। अब इसे भून लेंगे। सब चीज़ें अच्छी तरह भून चुकी है। इसमें कटी हुई भिंडी डाल देंगे। अब इन्हें चला लेंगे, अच्छी तरह मिला लेंगे। अब भिंडियों को ढक देंगे और स्लो गैस पे पकने देंगे। अभी थोड़ी देर और पका लेंगे भिंडियों को। भिंडी तैयार हो चुकी है, हम निकालते हैं। मसाले की भिंडी तैयार है। इतने आसान तरीके से बनाएं, खाएं, बताएं कैसी बनी है।